हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एफ.आई. सिद्दीकी। आप सभी का स्वागत है मेरी चैनल वेल्डिंग ऑल टिप्स पर। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को प्रेस करें। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं केमिस्ट्री ऑफ ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम, ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम की रासायनिक क्रिया के बारे में। ऑक्सीजन और एसिटिलीन का जो दहन होता है उसे केमिस्ट्री ऑफ ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम कहा जाता है। जो ऑक्सीजन गैस होती है उसका रासायनिक सूत्र O2 है और जो एसिटिलीन गैस होती है उसका रासायनिक सूत्र C2H2 है। जो एसिटिलीन का सूत्र होता है C2H2, C का जो मतलब होता है कार्बन और H का मतलब होता है हाइड्रोजन। जो ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम होती है उसके 3 भाग होते हैं। सबसे पहला वाला जो भाग है उसे इनर कोन कहते हैं और दूसरा वाला जो भाग है उसे प्राइमरी कोन कहा जाता है और जो तीसरा वाला भाग है उसे सेकेंडरी कोन कहा जाता है। जो फ्लेम के 3 भाग होते हैं उसमें रासायनिक क्रिया होती है और जो फ्लेम का जो हॉटेस्ट पॉइंट होता है वो प्राइमरी कोन से 3 से 5 mm की दूरी पर जो हॉटेस्ट पॉइंट होता है वो 3100 सेंटीग्रेड से 3300 सेंटीग्रेड तक का होता है। ये फ्लेम का पहला भाग है उसे इनर कोन कहा जाता है। इनर कोन में ऑक्सीजन गैस और एसिटिलीन गैस के बीच में कोई रासायनिक क्रिया नहीं होती है, इसलिए इसको ठंडे भाग के नाम से जाना जाता है। सबसे ज्यादा जो रासायनिक क्रिया होती है वो प्राइमरी कोन में होती है और प्राइमरी कोन में कार्बन के साथ जो ऑक्सीजन गैस होती है वो मिलकर कार्बन मोनोऑक्साइड बनती है और ऑक्सीजन के साथ हाइड्रोजन मिल नहीं पाती है। वो फ्लेम के तीसरे भाग में यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन फ्लेम के तीसरे भाग में पहुंचती है। ये फ्लेम का तीसरा भाग है सेकेंडरी कोन। यहां पर भी रासायनिक क्रिया होती है। फ्लेम के दूसरे भाग से जो कार्बन मोनोऑक्साइड गैस है, जो हाइड्रोजन गैस है, वो फ्लेम के तीसरे भाग में आती है तो कार्बन मोनोऑक्साइड वातावरण से ऑक्सीजन लेकर कार्बन डाइऑक्साइड बनती है और जो हाइड्रोजन है वो वातावरण से ऑक्सीजन लेकर H2O यानी कि पानी की वाष्प बन जाती है। फ्लेम का जो तीसरा भाग होता है सेकेंडरी कोन, यहाँ पर जो ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस का संपूर्ण दहन हो जाता है, इसलिए इसको केमिस्ट्री ऑफ ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम कहा जाता है। तो आपके सामने जो ज्वाला दिख रही है वो सही से जल नहीं पाती है क्योंकि आपको इसमें जो धुआं दिख रहा है वो धुआं यहाँ से जल रहा है। वो धुआं इसलिए जल रहा है क्योंकि इसको सही मात्रा में ऑक्सीजन मिल नहीं पाती है। अभी जो ज्वाला जल रही है वो जो वातावरण में ऑक्सीजन होता है उसके साथ मिलके जल रही है। अगर इसके साथ जो ऑक्सीजन सिलेंडर का जो गैस होती है इसको उसके साथ जब मिलाया जाता है तब वो सही मात्रा में फ्लेम बन पाती है।